welcome and congratulate all of you on this auspicious occasion in the Kali University. The Kali University, though, began its first academic session in this year with 10 departments, 25 professors, and 350 students. However, the foundation of this university was virtually laid by 10th Guru Kalmitar Parsa Ji 300 years ago, when after compilation of Sapuran Guru Granth Sahib Ji professed that Guru Ki Kasi will pergat on this place. About 200 years after the divine prophecy, establishment of Gurmat Vidyalaya at Gunga Mastuana at Talwandi Sabo by Sant Adar Singh Ji Maharaj was the first step in this direction. After 100 years thereafter, establishment of Kali University by Kalmitar Trust under the leadership and guidance of Revered Baba Kwal Singh Ji and with cooperation of and contribution by Sadh Sangat Ji from India and abroad is another milestone to accomplish the holy task of divine prophecy of the 10th Guru Ji about Pargat of Guru Kasi Ji at Talwandi Sabo. As an humble worker of this institution, I express sincere gratitude and admiration towards all saintly individuals who have made realization of this mission possible. Akali University has started its first academic session this year with mission to impart world-class, value-based, high-quality education blended with wisdom and spiritualism. First time when Das met Baba Kwal Singh Ji to get his adesh about this particular project, then Baba Ji, first thing which he dictated the Das, that we do not want to impart mere literacy, because mere literacy is not complete in itself. Modern education through literacy has produced wonderful scientists like Einstein and Newton, but at the same time, it's the modern education which has produced people like Hitler, Mussolini, Adimi, whose hands are wiped into the blood of not lakhs but the crores of people. So, adesh of Babaji was not to provide mere literacy in this university, but to educate people, educating the people, those people, jinnah de bare eh hai, ke vidya vichari taan parupkari. We have to produce, we have to blend the modern scientific education with wisdom and spiritualism so that the student, the product of this university, not only excel in their own fields, in worldly professions, but at the same time they become the parupkari push in the true sense. Unlike other private professional institutions starting with money-minting courses, the university began with 5-year integrated honor courses, MSc course and PhD program only in basic sciences that are roots and fundamental base of all the worldly knowledge. To impart high quality education, a well qualified faculty, most are with PhD degree, has been recruited. Only meritorious students with minimum 60% marks in qualifying exam have been granted admission. To promote meritocracy, provision of attractive fee concession for students with high score has been made. Provision of fee concession from 10 to 52,000 for every student with 70% marks has been introduced. State of art infrastructure meeting international standard has been made available. Smart classrooms, Wi-Fi campus, special security for girls monitored by CCTV cameras, drug-free campus and well-equipped labs are hallmark of the university. There would be great emphasis on research to place the university amongst the top-class educational institutions in the world. Construction work of building well-furnished auditorium, hostel for boys and girls, staff quarters, other facilities required for a world-class university are underway. The course has been designed by imbibing the positive feature from the high-ranking universities like Punjab University, JNU,
Delhi University and other universities including Stanford and Harvard universities in the world. Special emphasis is being laid on improving English language of the student so that they do not lag behind on this front in the modern competitive world. The aim of university is not only to impart education as per worldly requirement, but also to imbibe ethical, moral, spiritual values in the student. Here I want to share my experience of just 1 month of beginning of this session, that I have seen whole of my life that people go, students go, youngsters go to Gurdwaras, Mandir, and bow their head before those religious institutions. But this is the first time in whole of my 60 years life I have seen students entering this university by bowing their head in the gate, and my head go every day I look at it, and my head go before those students jede ki university de gate de vich jal badde ne namaskar karde ne is tarah de student ethe aaye is dhanwaad hai is institution da. The Kali University is probably the first university in the world that has offered full-fledged and well-structured BA honors degree course in Sri Guru Granth Sahib studies. The course is fully residential and absolutely free of cost. Baba Ji's vision of department is not only to educate and train students, but also to serve as platform for seekers of both Sikh and other religion, divine truth and true religion from all over the world, like what has been happening in the Nalanda University for Buddhism, same we expect will happen here sooner than later. The student will study not only holy script of Sri Guru Granth Sahib Ji, but also learn about other major religions of the world, and will also be taught lives and teaching of all Atmadarshi Ji Mahapurush, including Sant Atar Singh Ji Maharaj, Sant Teja Singh Ji, Vasishth Muni Ji, and Jogi Yar Allah Khan. The proposed department dedicated to Sri Guru Granth Sahib studies will endeavor to translate holy script in all major languages of the world so that true message of love, brotherhood and interfaith reaches every nook and corner of the world. Different facets of Gurmat like music and language will be taught to bring the gist of message to heart of the learners. My humble appeal for your blessing for us so that we can best accomplish the task of making this university world class center of learning and to contribute our part in realization of the divine prophecy of the 10th guru Kalangidar Patshah ji. Vaheguru ji ka khalsa, Vaheguru ji ki fateh. अपना कारज समझ के सात समय
शेयर करा कि युवा से भी गए बाबा जी ने तो 5 दिन भेजे लाख बंदा युवा से भी गुरु नानक देव जी के गुरुपुरब से नगर कीर्तन से आया हुआ से सामने वाले की स्टॉल देता कि ऐसे खड़े होके बधाई का दो उस सारे टेबल के साथ सबने जी कोई आवे ना सारे जान छोले पूरे खान परौंठे छोले खान लस्सियां पी असी उदे अकाल अकैडमिया दी बच्चियां दी एक विलक्षणता होनी चाहिए
कि सानू जीवन किस तरह जीना वे, जीवन जीना वे गुरु गोबिंद सिंह जी वांगू, जीवन जीना वे गुरु तेग बहादुर जी वांगू, जीवन जीना वे माता जीतो जी वांगू, जीवन जीना वे माता सुंदरी जी वांगू, कि कली भी पंथ नु सारी लौट पे ता माता पानी जी वो खड़े होके असि अपनी लाइफ नु जेड़ा है इस फॉर्म दी सेवा दे उत्ते ला के सके ऐ बलकिया वाले पाशा दा जेड़ा दित्ता होया जीवन ने मनु बाबा जी ते ठीक बचा लिया आपने बाबा जी ते मनु ऐ वाले पैसे ते दे मुड़ मुड़ के नहीं मिलदियां ऐ दे मुड़ मुड़ के नहीं मिलदियां ऐ मिलियां ने भाई प्राप्त मन ते गुड़िया गोविंद मिलन की ए तेरी बढ़िया अवर ताज तेरे कितने लगा मिल साध संगत भज केवल का पर भगती नालों की पहले जड़ी है साध संगत जी सेवा आती है सेवा गुरु नानक देव जी ने की थी सी गुरु भाई नाना जी ने गुरु अंगद के पातशाह बन गए ये जेड़ा कि तुसी अपने पल्ले एक बार कर लो कि ये जीवन कलगिया वाले पातशाह जी वास्ते मिलिया वे ते असी पढ़ाई लिखाई करके डॉक्टर भी बनेंगे इंजीनियर भी बनेंगे लॉयर भी बनेंगे पर असी ओदे नाल नाल जेड़ा है कि अपनी माया जेड़ा दसवां हिस्सा चाहवांगे ते पंजावां पंजावां हिस्सा असी होर बच्चा की एजुकेशन ते लाइए ताकि कोई भी साडी पंथ दा बच्चा पढ़ाई तो वांझा ना रह जाए बाकी पूरी यूएसए की संतान का क्या रहेगा इस संतान का इंग्लैंड की संतान का बहुत बहुत धन्यवाद तुम्हारा डॉलर डॉलर साढ़े सिर मथे थे पर हाले के साथ संगत जी प्रोजेक्ट खत्म नहीं हुआ ये हाले पहला फेस कंप्लीट होया है बाबा जी का एक ज्ञान यूनिवर्सिटी हाले बनी जरा बाबा जी का असली सुपना है गुरु ग्रंथ साहिब जी का लर्निंग सेंटर और असली गुरु की काशी जिथों स्कॉलर्स पैदा होते थे जिथों काले गोरे रशियन चाइनीज आ गए एहोजे साडी बाणी आ जुड़ गए पूरी दुनिया विच जा के दसन गए कि सिख धर्म जानना लैण वाले विचों दी सिख धर्म जानना पारण वाले सानू इस प्रोजेक्ट नूं भी पूरा करदिआं करदिआं हाले तीन साल पर जी जी दा गल होई सी कि वीर जी कीमत कितने को दे सेवा चलनी है ते वीर जी ने कहा कि भैन जी घटो घट हाले तीन साल लग जाणगे पूरी फुल फ्लैश यूनिवर्सिटी नूं बनदिआं पूरी दुनिया की वर्ल्ड लेवल की टॉप सिखा की पहली अकार इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी बन गया जितना हो सके आए राज करेगा खालसा आपकी रहे ना कोई बाकी कोई भूल चुप हो गई होए तुसी माफ करना थोड़ी बच्ची बनी था बाकी स्पेशली थैंक यू सो मच सुमन जी का कि तुसी आज बीच भी बैठे हुए हो तुम्हारे थ्रू जेड़ा है गुरु काशी की सेवा पूरे अमेरिका में किसी प्रमोट की थी जस्टिन ने प्रमोट की थी तुम्हारे सहयोग के नाम सानू बहुत ज़्यादा हेल्प मिली तो उम्मीद करते हैं कि अगो भी किसी इस तरह ही दिनों ऐ जरा कार्य गुरु की काशी का असी कहने पूरा करिए प्लस बाबा जी का असी एक प्रॉमिस करिए कि बाबा जी 60 करोड़ लोग हमेशा जिक्र करते हैं उस 60 करोड़ लोग बाबा जी का ही उस साधन असी चाहिए 3-4 साल ला के अपने धंधे दुनिया ने छाड़ के अपनी माया भी वो छाड़ के सात समय की लाख बन लिए कमर कस लिए ए लोग 60 करोड़ का असी उतार ना वे ए बाबा जी का भी ए पूरे पंथ का लोग ने ए पूरी कौम का लोग ने ए गुरु का लोग ने बाकी थैंक यू सो मच डॉक्टर गुरिंदर जी का लीवर पेन जी का कि ऑनेस्टली अगर मैं जिंदगी में बनना चाहता हूँ कि डॉक्टर वीर जी वांग ते नीलम पेन जी वांग अपनी पूरी लाइफ डिवोट करना चाहता हूँ तो ये करके बस बस वाहे गुरु जी का धन धन साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज जी की पावन गोद दे विच जुड़ बैठी गुरु रूप गुरु खालसा साध संगत जी वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह दास तो पहला अकाल यूनिवर्सिटी के बच्चे जो विदेशों के विचों
कैंपां दे रूप दे विच आके गुरु अस्थाना दे दर्शन दारे करके अते अकाल अकैडमियां दे बच्चों नूं होर उत्साहित करन वास्ते जो अमृत वेले तो लैके पहले अखंड पाठां दे भोग पाए उपरंत बच्चों ने शब्द कीर्तन राही बुलारियां ने अपनियां तकरीरां राही संगतां नूं गुरु काशी दी महत्ता बारे दसिया। जे पिछले इतिहास तो लईए तां गुरु काशी दा इतिहास बहुत पुराना है। ज्ञानी बलवंत सिंह जी कोठा गुरु जिन्हां ने बड़ी खोज दे नाल गुरु काशी दा इतिहास लिखिया और उन्होंने बड़ी मेहनत की पुरातन ग्रंथां दे विचों उन्होंने प्रमाण लए गुरु काशी बारे वह बहुत खुला लिखते हैं कि सतयुग तो लैके कलयुग तक सारे ने ही इस पावन स्थान पर बड़े बड़े महापुरखों ने नाम जपिया सेवावां कीतियां। धन गुरु नानक देव जी महाराज इस पावन स्थान पर आए मरदाना जी नाल सन। मरदाना जी ने बेनती की महाराज भुख लगी है। धन गुरु नानक साहब महाराज जिस जगह पर खड़े सन उत्थे बड़े बड़े अक्क सन अक्कां दियां कुपड़ियां लगियां होईयां सन। महाराज हस के कहण लगे मरदानिया अंब छक ला। मरदाना कहण लग्या महाराज दास नूं क्यों मखौल करदे हो, इह तां अक्क दियां कुकड़ियां है, अगर जे मैं अक्क दी कुकड़ी खा लूँ तां मैं हुणे मर जावांगा, इन्नी जहर है इन्हां च। धन गुरु नानक साहब महाराज कहिंदे मरदानिया जे हुक्म मन के छक लैंदा तां तैनूं इहदे विचों अंब दा ही आनंद आउणा सी, रस आउणा सी। गुरु नानक साहब जी ने इस पावन स्थान से अंबां दे वर दिते। गुरु तीजे पातशाह ने भी इस स्थान से बख्शिश की। धन गुरु हर राय साहब जी महाराज इस स्थान से 7 दिन रहे। उपरंत धन साहब श्री गुरु तेग बहादुर साहब जी महाराज इस स्थान से 2 बार आए। जदों दूसरी बार आए तो संगतां ने बेनती की महाराज इत्थे बहुत भयानक बीमारी पै गई है, आप कृपा करो। महाराज साहब जो अज गुरुसर सरोवर है इसका पहला टक गुरु तेग बहादुर साहब जी ने लाया तो दुशालिया नाल कार कढ़ी। महाराज साहब कहन लगे भाई जो इस सरोवर की सेवा करेगा जिदे तन नूं इस सरोवर की मिट्टी लग जाएगी उहदा तन अरोग हो जाएगा। गुरु तेग बहादुर साहब जी तो बाद धन साहब श्री गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज इस पावन स्थान पर आए। गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज जी ने बेअंत परोपकार किए, लखां प्राणियों नूं गुरु दे नाल जोड़िया। एक दिन आनंदपुर साहब का समा एक साथ सिख बाणी पढ़ रहा सी, करते की मित करता जाने के जाने गुरसूरा, पर उत्थे गुरबाणी का शुद्ध पाठ है करते की मित करता जाने कह जाने गुरसूरा, उत्थे 2 लावां लगियां। महाराज साहब कहन लगे सिख नूं, कहन लगे भाई सिखाओ सिख दे जाके एक थप्पड़ मारा। सिख ने हुक्म मन्या,
बाणी पढ़न वाले सिख दे थप्पड़ मारिया। जो बाणी पढ़ रहा सी सिखो कहन लगा भाई साहब तू मेरे क्यों थप्पड़ मारिया, वो कहन लगा मैं तां गुरु का हुक्म बजाया। दोवें जाने गुरु साहब के चरणों च गए, महाराज इन्हें मेरे थप्पड़ मारिया। गुरु साहब कहंदे भाई इन्हें तो तेरे एक थप्पड़ मारिया, तू गुरु नानक साहब के अनेक थप्पड़ मारे। वो कहन लगा महाराज मैं गुरु नानक साहब के किवें थप्पड़ मारे, मैं तो गुरु की बाणी पढ़ रहा। कहंदे भाई तू गुरां दी बाणी पढ़ रहा सी, करते कीमत करता जाने के जाने गुरसूरा, भी गुरु सूरा कुछ नहीं जानता, ये थप्पड़ मारन बराबर है। महाराज कृपा करो सानू शुद्ध बाणी पढ़न की बल बुद्धि बख्शो। महाराज साहब कहन लगे कि समा आएगा असी धन साहब श्री गुरु हरगोबिंद साहब जी महाराज के वचन पूरे करांगे, क्योंकि धन गुरु हरगोबिंद साहब जी महाराज ने पंज सिखां नूं बनारस काशी दे विच पढ़न वास्ते भेजिया सी। जो उत्थों दे पंडतां नूं पंडतां ने शूद्र कह के निमाणे कह के उन्हां नूं वापस कर दिता कि ब्रह्म विद्या ते कल्ले ब्राह्मण लोग ही पढ़ सकते हैं। वापस आए महाराज साहब उदों मालवे नूं तार रहे सन, महाराज की जंग जित के हटे सन और उन्हां सिखां दा मिलाप होया। महाराज साहब कहन लगे भाई असीं तुहानूं पढ़न वास्ते भेजिया सी और तुसीं पढ़ के ना आए। महाराज साहब कहन लगे महाराज असीं तां उन्होंने तरकार दिते, सानूं तां शूद्र कह के उत्थों मोड़ दिता। सुन के हम ताहे के बैनन को दमदमा सो मालवे बीच सुधारों, टिकताहें तलवंडी के काशी रचों, जे बैल पड़े बुद होए उधारो, ग्रंथ उचार करो तहां बैठ के वीर सोऊ जग माहे बिथारो, अखरे एक का भेद धरो नह ममदास गुरु समरथ विचारो। सत्संग जी महाराज छेवें पातशाह कहन लगे असी भी काशी रचांगे। से कहन लगे महाराज कदों रचोंगे? महाराज कहन लगे असी दसवें जामे दे विच आ के काशी रचांगे। कित्थे रचोंगे महाराज? महाराज कहंदे असी तलवंडी दे टिप्पियां दे उत्ते काशी रचांगे। महाराज जे बनारस दी काशी रची गई, गंगा दे किनारे रची गई, होर जिन्ने विश्वविद्यालय बने वो भी गंगा दे किनारे बने, ते तुसी केड़ी गंगा चलाओगे? महाराज कहंदे असी अन्न दी गंगा चलावांगे। सतसंग जी जो सतगुरां दे वचन अज किन्ने लंगर चल रहे हैं, ये सारी अन्न दी गंगा है। सतगुरां दे वचन प्रफुल्लित हो रहे हैं, सतगुरां दे वचन प्रफुल्लित करने करके धन गुरु ते गोबिंद सिंह जी महाराज ने इत्थे इको ओंकार तो लैके 18, 10, 20 तक गुरबाणी का मुखारबिंद तो उच्चारण किया। उपरंत जिनी बाणी लिखते सन उन्नी बाणी की शाम नूं कथा हुंदी सी और टकसाल अर्थां की टकसाल चलाई। जिनी गुरबाणी लिखी उन्नी दे अर्थ होए। 9 महीने 9 दिन 9 घड़ियां 9 पलों के विच ये गुरबाणी लिखी गई, गुरबाणी दे अर्थ होए। ये समा गुरबाणी लिखण दा ते पढ़न दा ते अर्थां दा सी। सो सतसंग जी उपरंत गुरां दी काशी नूं प्रफुल्लित करन वास्ते अनेक महापुरखां ने अपना जीवन लाया। बड़े बड़े महात्मा ने आके विद्यालय खोले, बुंगे बनाए और गुरु काशी नूं प्रफुल्लित करन वास्ते बेअंत सेवावां कीतियां। धन संत जी महाराज संत बाबा अत्र सिंह जी 1923 दे विच इस पावन स्थान ते आए और उन्होंने गुरुसर सरोवर की सेवा की। उपरांत धार्मिक महाविद्यालय का नींह पत्थर रख के जो वह नर्सरी बनाई सी, अज नर्सरी तो चल के अकाल अकैडमी के सरूप के विद्यालय गुरु काशी का सरूप धार गया। सो सतसंग जी महाराज साहब ने गुरु काशी की सेवा वास्ते आप भी मंगया, संगतां नूं भी हुक्म किया भाई जो गुरु काशी के विच किट लाएगा उहदे असीं दरगाह दे हामी होवांगे, दरगाह दे विच उहदा साथ देवांगे। सो सतसंग जी
संत जी महाराज ने अपने हुंदिया ही दो जथे बनाए, श्रीमान संत बाबा तेजा सिंह जी डेवलपमेंट साहब न पढ़े लिखे लोगों के नाल ला के उन्होंने कहा भाई तुसी संसारी दुनिया दुनियावी विद्या वाल ध्यान दो, पिंडा पिंडा में जाके स्कूल खोलो और विद्या का प्रचार करो, नाल दी नाल गुरमत दे नाल संगतां नूं जोड़ो। जो बिहंगम जथा सी उन्हां नूं महापुरखां ने बेनती की भाई तुसी भावें दिहाड़ियां करके गुरु की लंगर की सेवा करो, मंग के गुरु के लंगरां की सेवा करो और गुरबाणी दे नाल जोड़ो, घर घर दे विच पाठ पूजा करके गुरु काशी की सेवा करो। दोवें जथे संत जी महाराज के हुक्म द्वारा बहुत अज तक चढ़दी कला विच जा रहे हैं। सतसंग जी एक एक सेवा एक एक पैसा जो भावना करके गुरु काशी दे विच लाउंदा है, संत जी महाराज कहिंदे असीं उहदे दरगाह दे हामी हाँ। एक दिन संत जी महाराज का दीवान शिमले दे विच लग्या सी, राजे महाराजे दीवान सुन रहे सन। एक भांडे मांजण वाली बीबी जिन्होंने संत जी महाराज की अपील सुनी भी भाई गुरु काशी की सेवा जो करेगा उदा तन मन सफला हो जाएगा, उदा जन्म मरण कटा जाएगा, क्योंकि वह बीबी रोज भांडे मांजती सी, महापुरखों के वचन सुनती सी और उसनु इन्नी लिव लग गई, उदे घरे एक आना सी, एक आना। वो कहन लगी आपदे मन च सोचिया मना एडे वड्डे महापुरखां ने गुरु काशी वास्ते सेवा मंगी है, तेरे कोले एक अन्न है, करदे बख्शिश तेरा जन्म मरण कटिया जाऊगा, पाला सेवा दे विच हिस्सा। उन्हें संत जी महाराज के वचन सुन के घरे गई और संत जी महाराज भी उनकी भावना नूं जान गए और आसा दी वार दे कीर्तन तो बाद किसे नूं बगैर दसे उस माई दे घरे चले गए। जदों माई दे घरे चले गए पिछों सारे राजे महाराजे कहन लगे भी संत जी महाराज किधर गए, घंटा हो गया जे आए नहीं, पालन लग चले अहलकार पालन वास्ते भेजे भी संत जी महाराज कित्थे गए ने। इन्हें की होया कि संत जी महाराज उस माई दे घरों एक आना लै गए आपदे सिर ते टकाया जिवें कोई वड्डी पंड धरी हो। संत जी महाराज बड़े हौले हौले कदम पुटते आए, आके संत जी महाराज नूं पुछण लगे राजे महाराजे महाराज आप बगैर दसे किधर चले गए सी। संत जी महाराज कहिंदे भाई असीं गुरु का खजाना गुरु काशी का खजाना लैण गए सी। महाराज सानूं दस दिंदे असीं लै आउंदे, कहिंदे नहीं भाई सोडे लियाउण दा नहीं सी साडे लियाउण दा ही सी। महाराज किन्ना कह, संत जी महाराज कहिंदे भाई साडे सिर तों लाहो। महाराजा भुपिंदर सिंह एडा बली आदमी सी, एडा योधा आदमी सी, पर जदों वह एक आना लाउण लग्या उहदियां बाहां कंबण लग पईआं, इन्ना भार, क्योंकि वह भावना का भार सी, वह सेवा का भार सी, वह प्यार सी गुरु काशी की सेवा का। सतसंग जी वह महाराज कहन लगे महाराज सानू दस देंदे असीं लै आउंदे, कहिंदे नहीं भाई ये सेवा बीबी दी सी, उन्हें भावना करके कीता सीगा, सानू याद कीता सी असीं लै के आए। सो सतसंग जी बीबी हुणे बोल के गई है भी असीं झोलियां अड के डब्बे फड़ के एक एक डालर मंगया। सो सतसंग जी ये डालर मंगना ये मंगद्यां दा काम नहीं, यह गुरसिखां दा ही काम है, जो गुरु काशी की सेवा दे विच अपना तन मन लाउणगे गुरु काशी की सेवा करके सफल अपना जीवन करनगे। सो सतसंग जी बुंगा मस्तुआणा संत जी महाराज का स्थापित किया 1923 तो लैके अज तक महाराज की कृपा का नाल बड़ी चढ़दी कला दे विच जा रहा है। और महापुरख संत बाबा इकबाल सिंह जी ने बड़ी अपार बख्शिश की है, बख्शिश की है कि बुंगे नू अपनी गलवक्कड़ी दे विच लिया, बुंगे नू अपना मान बख्शिया है और मान बख्शदे होए बुंगे की सेवा प्रवान की है, जो अज आप अकाल यूनीवर्सिटी जिते बैठे हाँ
यह संत जी महाराज नू 90 रुपए दे विच 6 किले गहने लेके दिते सन। 90 रुपए दे विच 1924 दे विच संत जी महाराज का वचन सी भाई खेती करनी है, हिस्से ते लवो, जमीन ठेके ते लवो, दिहाड़ियां करो, गुरु का लंगर चलाउणा है, गुरु के विद्या का लंगर चलाउणा है। बड़े बड़े महापुरखों ने संत बाबा बिशन सिंह जी, संत बाबा गुलाब सिंह जी, संत बाबा किशन सिंह जी, अनेक महापुरखों ने पिंडां दे विच दिहाड़ियां करके भी गुरु के लंगर की सेवा की है। चाहते तो वह सोने दीआं इट्टां बना दिंदे, इन्नी ताकत सी, पर उन्होंने आने वाले सिखां नूं किरती बनाउण वास्ते, आने वाले पनीरी नूं सेव देण वास्ते उन्होंने हत्थी कम कीते। सो साध संगत जी, इस जदों अस्थान ते किसी नूं कोई पता नहीं सी गा वी इत्थे की बन जाणा है। उन्हां दो परिवारां ने सरदार बेअंत सिंह जी चोमो, सरदार राम सिंह जी खासी कलां वालियां दे परिवारां ने 45-45 रुपए पा के ये 90 रुपए दे विच 6 किले गहने ले लए। संत जी महाराज ने आप हल जोड़िया, इत्थे हल जोड़ के बचन किया, कहिंदे भाई इत्थों दे विद्या दे फुहारे फुटने चाहिए हैं। सतसंग जी दास कोई गप नहीं मार रहा, यह बचन दास ने संत बाबा दयालदास जी बंगी वाले को सरवण करे सन। संत बाबा दयालदास जी बंगी वाले जिन्ह की उम्र 110 साल की हो गए, वह चढ़ाई की है। जो संत जी महाराज सरोवर की सेवा करवा रहे सन, उदों संत बाबा सुंदर सिंह जी जज्जल पिंड दे विच कथा कर रहे सन। संत बाबा सुंदर सिंह जी दे नाल बाबा दयालदास जी भी आए। उन्होंने जो टोकरा चक्या, टोकरा उन्होंने सिर पर भारी धर दिता, उन्हां दीआं लत्तां कंबण लग गईआं। जदों लत्तां कंबण लग गईआं, संत जी महाराज के मूँह की जान लगे, संत जी महाराज नंगे पैरी उठ के टोकरे नूं हथ लाता, नाले कहा भाई राम मूर्ति ते भार पा दिता। उस बालक नूं 9 साल की अवस्था के विच संत जी महाराज ने ब्रह्म विद्या दित्ती। संत जी महाराज ने उसका नाम राम मूर्ति रखिया। और वो महात्मा भावें वो भगवें भेस सन, पर पूर्ण ब्रह्म ज्ञानी सन। उन्होंने इस पावन लंगरां की सेवा बहुत की। एक दिन वो खुशे दे विच आए सन, सरोवर के ब्रांडियां की सेवा चल रही सी, तां वो महापुरखां नूं वचन दस रहे सन इस काशी बारे। दास भी सुन रहा सी, उन्होंने दस्या सी वी इह 6 किले जमीन 90 रुपए दे विच गहने लई सी, और संत जी महाराज ने यह जदों हल जोड़िया ते संत जी महाराज कहिंदे भाई इत्थों विद्या दे फुहारे फुटने चाहिए हैं। वो वचन पूरे होए। इस जमीन नूं कदे 2000 च खरीदिया, कदे 4000 च खरीदिया, भावें संगत बाबा मिठा सिंह जी नाल लड़दी रही, फिर भी उन्होंने हल वाह के जमीन खरीदते रहे। अखीर नूं यह जदों गुरु काशी यूनीवर्सिटी का प्रस्ताव आया, भावें बहुत मेहनत की सरकार तिकर भी बेनती की, श्रोमणी कमेटी तिकर भी बेनती की, होर सारिया संस्थावां नूं बेनतियां कीतियां, पर जदों किसी ने कोई झोली च ना कुछ पाया, फिर महापुरख कहण लगे भाई हुण समा आ गया। एक संपर्दा यूनीवर्सिटी बना रही है, और उस संपर्दा का दूजा रूप जे जमीन ना देवे तो यह कोई चंगी गल नहीं होगी। महापुरखों ने संत जी महाराज बाबा मिठा सिंह जी ने संत जी महाराज बाबा इकबाल सिंह जी को बेनती की, महाराज तुहाडी जमीन है, तुसी लैवो। बहुत खुशी की गल हुई, महापुरखों ने आशीसा दित्तियां, खुश होए दोवें महापुरख, और कार्य आरंभ कर दिता। अज उस दा सदका आ निक्कियां निक्कियां बच्चियां, निके निके बच्चे जो इत्थों पढ़ के जाणगे, गुरमत का प्रचार करनगे, गुरु दे नाल जोड़नगे, और संसार का भला होवेगा, अपना सारिआं दा भला होवेगा। सो साध संग जी, ये पावन स्थान कोई एवें नहीं बन जाते, महापुरख अपने तप, महापुरख अपनियां जिंदियां ला देंदे ने, महापुरख अपनी सारी कमाई ला देंदे है, तां एडे वड्डे अदारे चलते हैं। सो साध संग जी बोलदिआं तो बेअंत भुल्लां होईआं होणगीआं। दास एक अनपढ़ बच्चा, हम रुलते फिरते कोई बात ना पूछता, गुर सदगुर संग की रे हम थाते, दास पंजवीं फेल है।
पर महापुरखों के संग लग के महापुरखों की कृपा का द्वारा अज इतने सेवा करने का झाड़ू फेरन का मौका प्राप्त होया। कृपा कर महापुरख इस तरह मेहर भरिया दास के सिर पर हाथ रख के और इस बुंगे का झाड़ू फरवाई जान दास धनवादी होगा। आईया संगत का बहुत बहुत धनवाद। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।